कि वो रस्सी घटती जाती है या अंग उठाते जाते हैं। समझ में नहीं आ रहा है घट रही है या भगवान कन्हैया के अंग मोटे हो रहे हैं। यशोदा फिर भी झुंझला रही हूँ, छोड़ेंगे नहीं तुम्हें बांधेंगे। कन्हैया ने देख लिया कि यशोदा ज्यादा परेशान है तो भगवान कन्हैया एक छोटी सी रस्सी में बंध गए और कन्हैया को बांध करके ऊखल से बांध दिया। ऊखल से पहले ऊखल भी ऐसे हुआ करते थे, जब धान की कुटाई होती थी तो वो खड़े होकर के होती थी, अब जमीन में होते ऊखल। तो ऊखल से बांध दिया और ऊखल से बांध करके डाल दिया, बोले तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। यशोदा किसी काम से लग गई। अब भगवान कन्हैया ने सबकी नजर छुपा करके उन ऊखल को लुढ़का लिया और जो दरवाजे पे यमला अर्जुन के दो वृक्ष खड़े थे उन वृक्षों में बीच में ले जाकर के फंसा दिया। जोर लगाया तो वो दोनों भारी भारी वृक्ष टूट गए। उन दोनों वृक्षों से दो पुरुष प्रकट हो गए जो कन्हैया को देख करके पहले बहुत हंसे और बाद में रोने लगे। कौन थे ये दोनों? और ये भगवान कन्हैया को देख करके हंसे का एक और ये रोए का एक। देखो ये पूर्व जन्म में कुबेर के लड़का थे, कुबेर के, और दोनों घमंडी बहुत थे। वो दोनों जो थे ना कि दोनों ही कुबेर के बेटा थे और धनवान मगर अभिमानी थे।